ये खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आपको खांसी हो रहा है, आपको खांसी के साथ बलगम आ रहा है, बार बार खांसी हो रहा है, ज़्यादातर रात को खांसी होता है, खांसी की वजह से आपको सांस लेने में दिक्कत होता है, अस्थमा हो गया है, इन सारी कंडीशन में इस सिरप को इस्तेमाल किया जाता है। फ्रेंड्स, आपको खांसी छाती में जमा हुआ खांसी को बाहर निकालने के लिए मदद करता है, और आपको जो भी खांसी है उस खांसी को कम करने के लिए मदद करता है। फ्रेंड्स, आपको एयर पासिंग करने के लिए मदद करता है। बार बार सीखते हैं, नाक से पानी बहता है और गले में खराश रहती है, इन सारी कंडीशन में इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है।